जी हाँ दोस्तों, आजकल बरसात का मौसम चल रहा है और मौसम बदलने के कारण से आपको जुखाम, बुखार, खांसी, गला का बैठने जैसी समस्या बहुत ज़्यादा उत्पन्न हो रही है। तो उसके लिए हम एक घरेलू नुस्खा हमने तैयार किया है या बता रहे हैं आपको। क्या करना है, आपको दुकान पे जाना है, पंसारी के दुकान पे 50 ग्राम आपको पीपली लाना है, 25 ग्राम आपको सूंड लाना है, 25 ग्राम काली मिर्च। इन सबको सिलौटा बटने या आपको मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है और इसको गर्म पानी में आधा चम्मच से कम डाल के और दिन में 2 बार यूज करिएगा। आपकी खांसी, बुखार, जुकाम जैसी समस्या से समाधान मिल जाएगा। धन्यवाद।